आप देख रहे हैं ये मेट्रो रोड की हालत है। ये रहा मेट्रो। तो भाईजान ये बड़ा सीन लगा हुआ है, बड़े मज़े का माहौल है। ये आवाम पीछे क्या ही बात है, इधर से भी दिखाते हैं आपको। ये वाला सीन है भाईजान। तो ये मेट्रो के नीचे ये मेट्रो का आपने हाल देखा, ठीक है। तो ये हाल हुआ बड़ा मेट्रो का, बड़ा VIP सीन है। बच्चे बच्चे खेल रहे हैं, बारिश ने VIP माहौल लगा दिया। अभी मौजूद है, आपको उससे मिलवा जाएंगे। जी ये हमारे मुल्क के हालात देख लें आप, ये कितना पानी जमा हुआ है, बारिश आई है। उसके बाद जैसे कि हालात का देख रहे हैं आप, पूरी देर से कितना पानी है, बाहर निकलने से रुके